नमस्ते दोस्तों, आज हम कफ सिरप बनाएंगे जो कि कोरोना जैसी महामारी, श्वास कास जैसी बीमारियों में बहुत हेल्पफुल साबित होगा। फर्स्टली हमने लिया है तुलसी का रस, फ्रेश तुलसी के पत्तों को कलेक्ट किया और उसका रस निकाला। सेकेंडली लिया है हमने वासा, जो हम गुजराती में बोलते हैं अड़दूसी को हमने बॉईल किया उसके पत्तों को और उसमें से जो क्वाथ बना उसको हम यूज़ करेंगे। अभी थर्डली मेन है शुगर है, चीनी हमें जो हमने वासा और तुलसी ली है उसकी हाफ क्वांटिटी में हमें चीनी लेनी होगी। ये तीनों जो इंग्रेडिएंट है वो मेन है, वो हमें यूज़ करना ही है। बाकी के जो इंग्रेडिएंट है वो ऑप्शनल है। उसमें से फर्स्ट मरीच का फाइन पाउडर हमें यूज़ करना होगा, सूंठी है और ये है मिंट। ये तुलसी के पत्ते हैं, उसे हमने फ्रेशली कलेक्ट करके उसको पहले वॉश कर दिया है। अभी तुलसी के पत्तों का हम ग्राइंडिंग कर रहे हैं क्योंकि उसमें से आसानी से स्वरस निकल जाए। हमने जो वासा लिया है उसमें से स्वरस आसानी से नहीं निकलते, इसलिए उसे बॉईल करना पड़ेगा। अभी हम क्वाथ बनाएंगे। हमने जो तुलसी का स्वरस लिया है हम पहले लेंगे। उसके बाद जो हमने बॉईल किया हुआ वासा पत्र है वो लेंगे। अभी हमने जो शुगर है वो हम ऐड करेंगे। ये मिंट हमने ऐड कर दिया। मिंट ऐड करने का रीज़न ये है कि माउथ में जो कूलिंगनेस वाली इफ़ेक्ट आएगी वो मिंट फ्लेवर से ही आएगी। अभी ये है सूंठी पाउडर है, ऐड कर रहे हैं। 1 पिंच जितना ऐड करना है। और अभी ये मरीच का फाइन पाउडर हमने कर दिया और ऐड कर रहे हैं। अभी इसको हम थोड़ा गरम करेंगे। इसे हम हाथ में लेकर इसकी जो चाशनी है वो एक तार जितनी बनी है वहाँ तक हम उसको पकाएंगे। अभी सिरप ठंडा होने पर उसमें हम मधु ऐड करेंगे। हमारा जो सिरप है वो कम्प्लीटली रेडी है।